क्या आपको पता है कि एक ऐसा जीव है जो जाने अनजाने में इतने पेड़ लगा देते हैं जो कि इंसान कभी नहीं लगा सकते। और सीहोर्स की एक ऐसी बात जो कि कोई नहीं जानता। चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में। नंबर 1, चमगादड़ के बच्चे जन्म के समय अपनी माँ के 1/3 वजन के बराबर होते हैं। यानी कि इंसानी तौर पर देखें तो 60 किलो की माँ द्वारा 20 किलो के बच्चे को जन्म देना। नंबर 2, इंसानों की तरह ही सीहोर्स भी अपनी पूरी जिंदगी एक ही पार्टनर के साथ रहते हैं और जब वे एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वो एक दूसरे की पूंछ पकड़ लेते हैं। नंबर 3, एक रिसर्च के अनुसार गिलहरियां साल भर में जाने अनजाने में हजारों पेड़ लगा देती है क्योंकि वो बीज रखकर भूल जाती है कि उन्होंने वो बीज कहाँ रखा था।